Subscribe to our YouTube channel and don't forget to press the bell icon to get all the latest updates. General Govardhan Singh Jamwal is 93 years old, but he remembers that fateful date of 22nd October 1947 as if it were yesterday. The first major assault was on the town of Muzaffarabad, today in Pakistan-occupied Kashmir. Then came the raid on the town of Baramulla. The prize, of course, was the city of Srinagar. Thousands of Pakistani tribesmen backed by the Pakistan Army marauded their way through Kashmir. There was carnage on the streets. Horror stories emerged also about the sexual assault on women. In fact, this was also the time when the women of Kashmir organized themselves into militia, arming themselves to defend their land and themselves. 22 October 1947, I was in Srinagar. Lieutenant tha main, training ho rahi thi, Badami Bagh cantonment. एकदम सुना कि कहीं पाकिस्तान ने मुजफ्फराबाद में अटैक कर दिया है और वहाँ ख़त्म हो गया सब कुछ. ऐसा कोई टेलीफोन आया वहाँ से. उसके बाद कुछ पता नहीं क्या हुआ. श्रीनगर उस वक़्त ऐसे था जैसे वाकई एक बहिष्ट होता है. दशहरे की तैयारी हो रही थी, दरबार हो रहा था महाराज हरि सिंह जी का. एक बेस्ट पीरियड. हालांकि हिंदुस्तान में आग लगी हुई थी, 5 करोड़ पाकिस्तान की तरफ से हिंदुस्तान को और 5 करोड़ हिंदुस्तान की तरफ से पाकिस्तान को चल चुके थे. 10 लाख आदमी मर चुके थे. आग लगी हुई थी पूरे हिंदुस्तान में और जम्मू की तरफ भी, मगर लोग जो पाकिस्तान की तरफ से जिनके घर जला दिए, रिफ्यूजी होके हिंदू सिख हर जगह, सियालकोट, झेलम, गुजरात, रावलपिंडी, मुजफ्फराबाद, वो आ रहे थे, ये हम सुनते थे. लेकिन कश्मीर में और जम्मू में, पूरी रियासत में अमन अमान था, कुछ नहीं था. यकदम ये होगा, कोई किसी को एक्सपेक्टेड नहीं था. Major General Govardhan's is one of the few living accounts of the first India-Pakistan war. When the Pakistani forces first pushed their men across the border, Maharaja Hari Singh was at the helm of the then princely state of Jammu and Kashmir. He had not yet acceded to India and there was a standstill agreement in place, one that Pakistan violated. Though the Pakistan Army initially claimed disassociation from the invasions, calling them an assault by tribesmen, a major general who actually led the operations gave the whole game away later in his book, Raiders of Kashmir. Akbar Khan admitted how the contours of Pakistan's first proxy war were shaped, writing, "An open interference or aggression by Pakistan was obviously undesirable. It was proposed that our efforts should be concentrated upon strengthening the Kashmiris themselves internally." Akbar Khan also revealed how Pakistan was monitoring the assault at the highest level, including in meetings with Prime Minister Liaquat Khan. There were many unsung heroes of the time who pushed back the Pakistanis. The role the local citizens' militias played was enormous and courageous, forming a bulwark against the Pakistanis and paving the way for what would decades later become the Jammu and Kashmir Light Infantry Regiment. There were others like Brigadier Rajinder Singh, who blew up a bridge in Uri to halt the Pakistanis. And there was Shahid Maqbool Sherwani, whose story has been immortalized in Mulk Raj Anand's Death of a Hero. He misdirected the Pakistanis and sent them in the opposite direction.
And then, of course, there were the Kashmiri women, among the first, perhaps, in independent India to wield a rifle in battle. मैं श्रीनगर में था, हम ट्रेनिंग में थे, हमारे वहाँ से हम देख रहे थे कि किस तरह से वो गाड़ियाँ जब वहाँ गए, उधर क्या हुआ वो मैं आपको बताऊँगा। और हमने अपनी आँखों से क्या देखा? हमने देखा फिर गाड़ियाँ आई, उनमें डेड बॉडीज आई, दूसरे दिन तीसरे दिन वाउंडेड आए, वो अस्पताल भी मेरे साथ था, पास था। फिर उनसे हमें जो पता लगता था, क्योंकि वी वेर अंडर ट्रेनिंग स्कूल में बदामी बाग कंटोन में, तो वहाँ से जो खबर आती थी, क्योंकि जो ट्रेनिंग स्कूल था उसमें भी जो हमारे जवान थे, अफसर थे कुछ, वो ब्रिगेड साहब के साथ गए थे, वो हमारे इंस्ट्रक्टर थे, तो उनकी वजह से हमें बस इतना ही पता लगता था। और दो दिन के बाद जब वो महुरा आए, तीन दिन, तो बिजली महुरा अटैक हुआ, उन्होंने लिया तो बिजली चली गई, अंधेरा हो गया पूरी कश्मीर में। दैट वाज आई थिंक 25 की बात है, 25 22 को अटैक हुआ, तीन दिन ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह ने रोके रखा उनको, नहीं तो पता नहीं क्या हो जाता। इसीलिए हम 22 तारीख को ब्लैक डे बोलते हैं, क्योंकि अंग्रेज़ों ने प्लान किया, अपने लिए प्लान किया, वो पाकिस्तान के लिए नहीं था, वो तीसरी लड़ाई के लिए तैयारी कर रहे थे। क्या हुआ, कैप्टन प्रीति सिंह ने जब उनको आते देखा, पोजीशन ले ली, सामने जब आए, प्रीति सिंह ने चार आदमी लेके उनके ऊपर हमला करके उनकी पहली गाड़ी कैप्चर कर ली, उसका ड्राइवर मार के खुद बैठ के गाड़ी ड्राइव करके ले आए। और जब गाड़ी ला रहे थे वो, तो अपनी प्लूटून को, क्योंकि वो पाकिस्तान की गाड़ी थी, वो देख रहे थे पाकिस्तान की, उन्हें इतना फायर किया गाड़ी को ख़त्म कर दिया, उसके टायर बस्ट कर दिए, अपने ही प्रीति सिंह को जख्मी कर दिया, उनको क्या पता था कि अंदर हमारा बैठा हुआ, तो जख्मी हुआ बुरी तरह से, बाहर निकला, लेकिन गाड़ी रुक गई वहाँ। और गाड़ी ऐसी रुकी, परमात्मा ने जो हमारे साथ धोखा उन्होंने किया था उसका ऐसा बदला लिया, वो गाड़ी वहाँ टायर ख़त्म हो गए सड़क के सेंटर में, उसके ना दाएँ गाड़ी निकल सकती ना बाएँ गाड़ी, 500 गाड़ी रुक गई पीछे। और फिर इन्होंने इतना फायर किया, पता नहीं 200-300 उनके आदमी मार दिए, वो हैरान हो गए। उनको ये बताया गया था कि श्रीनगर तक कोई फोर्स नहीं है, जब उन्होंने ये देखा रुके, और इन्होंने बहुत नुकसान किया। ये हमारे नरसिंह देव जमाल हैं, ये उस वक्त सिपाही थे और उधर बैठे हुए थे सूबेदार दुनीचंद के पास, उन्होंने पद्मश्री हैं, अभी 20-22 किताबें लिखी हैं, उन्होंने पूरी कहानी वो देखा हुआ, कहते हैं। मैंने कहा कब तक रोके रखा? जब तक तारे नहीं निकले। तो वो क्या हुआ, पूरा दिन सब रुक गए। उससे क्या हुआ, ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह को मौका मिला और पीछे जाके उड़ी का पुल उड़ा दिया, उस पुल उड़ने से कश्मीर बच गई, इसीलिए उसको महावीर चक्र, सेवियर ऑफ कश्मीर। तो ये सारी हो रही थी, हमें इतना ही पता लगता था कि कैजुअल्टीज आ रही हैं, आगे कुछ नहीं जा रहा, अमिनेशन ख़त्म हो रहा है। तो वैसे ये 100 डोगरा जवानों ने राजेंद्र सिंह के साथ गढ़ी की बैटल के साथ सब मुजफ्फराबाद का जो नुकसान हुआ था उसको रोक लिया, उससे उड़ी बना और उड़ी से कश्मीर बच गया। और उसी तरह से वो एयरपोर्ट बच गया, नहीं तो एयरपोर्ट में अगर आ जाते आर्मी लैंड नहीं कर सकती थी, तीन दिन रोकते नहीं तो 26 वो नहीं हो सकता था, एक्सेशन नहीं हो सकता था, और एक्सेशन नहीं होता तो इंडियन आर्मी नहीं आ सकती थी। By October 26th, Maharaja Hari Singh had signed the instrument of accession. On 27th October, Indian troops were airlifted to Srinagar, the day the army now marks as Infantry Day. And by November 8th, the Indian army had taken control of Srinagar. The first India-Pakistan war carried on for a year till a ceasefire agreement was signed on the night of 31st December 1948. The rest, as they say, is history. प्राउड मोमेंट तो मैं ये समझ रहा कि हमने बचा ली कश्मीर। अगर ब्रिगेडियर राजेंद्र सिंह नहीं जाते वो 100 के साथ, वहाँ तो पलटन कोई नहीं थी, कोई आर्ली लिया, कोई कुक लिया, ऐसे इकट्ठे करके, कोई फोर्स नहीं थी, कोई कंपनी नहीं थी, चीफ ऑफ स्टाफ हाईएस्ट, जैसे हमारा अभी वो था रावत था कमांडेंट चीफ ऑफ दी
वो खुद कंपनी के साथ चार दिन लड़ते रहे भूखे वगैरह, वो प्राउड मोमेंट है डोगरों के लिए। उन्होंने इन स्पाइट ऑफ द फैक्ट के सरप्राइज भी हो गए हम, उन्होंने डिफेक्शन भी करवा ली, पलटन ख़त्म भी कर दी हमारी, मगर जो बचे खुचे आदमी हैं उन्होंने पाकिस्तान को रोक दिया, कश्मीर में नहीं एंटर होने दिया, बारामूला तक ही पहुँचे आगे नहीं। फिर तो फिर बाद में इंडियन आर्मी स्थाई, पर कि बड़ी प्राउड मोमेंट ये है कि उन्हें हमने एयरपोर्ट बचाए रखा और इंडियन आर्मी लैंड कर सके, और उनको रोके रखा महाराज हरि सिंह को, उनको पकड़ने का इरादा था, प्लान थी सारी, लेकिन वो लकीली वो एक दिन वो आ गया पहले बीपी मैनन, उसने कहा जी आपसे नगर जाओ, आपको पूरा पहाड़ खाली पड़ा हुआ है पता नहीं। मगर एक और बात है, प्राउड के कश्मीरी मुस्लिम्स ने कोई भी गलत काम नहीं किया, वैली में कुछ नहीं हुआ, बिल्कुल पीस रहा, ये भी प्राउड मोमेंट है हमारे लिए।